हेलो एवरीवन, वेलकम बैक अब्बाशी यूट्यूब चैनल। आज फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फॉर सेल में आपके लिए गुजरी और सोजत दोनों है, खस्सी है। माशाल्लाह आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है। और प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें तो आपकी इनकी क्वालिटी समझ में आएंगी। ये आयात गोट फार्म के है और माशाल्लाह आप देख सकते हैं ये फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। जो इनकी डिटेल्स आएंगी फ्रेंड्स, ये दो दांत फ्रेश है और 60 kg इनका एवरेज वेट 60 kg जो कि पट्टी में है। 60 kg से ऊपर की भी है और 60 kg से नीचे की भी है। माशाल्लाह आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छी चीज़ अवेलेबल फॉर सेल के लिए गुजरी एंड सोजत दोनों है। और ये खस्सी है। आपको यूसुफ भाई का नंबर डिस्प्ले पर मिल जाएगा, आप डायरेक्टली इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और किसी भाई को अगर लेने के लिए इंटरेस्ट है तो आप डायरेक्टली इनके फॉर्म पे विज़िट भी कर सकते हैं ऑन द स्पॉट। आपको आपके हिसाब से जैसे भी आपको डील करना है आप कर सकते हैं। आप लाइव देख भी सकते हैं जाकर। और माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ अवेलेबल फॉर सेल के लिए है। फुल एक्टिव, फुल हेल्दी है। इनकी जो लोकेशन है राजस्थान स्टेट सीकर है, जो कि राजस्थान में आयात गोट फार्म है यूसुफ भाई का। आपको नंबर डिस्प्ले पर मिल जाएगा। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी चीज़ अवेलेबल फॉर सेल के लिए, फुल एक्टिव, फुल हेल्दी है माशाल्लाह। आप लाइव भी देख सकते हैं जाकर। और इसमें जो 60 kg से नीचे भी है और 60 kg से ऊपर की भी है। और ये पट्टी है 60 kg में। मतलब आपको प्राइस के लिए आप इनसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी पे को अगर इंटरेस्ट है लेने के लिए आप डायरेक्टली इनसे ऑन द स्पॉट भी जा सकते हैं देखने के लिए। और आपके हिसाब से जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको बाकी की आप डिटेल्स ऑनर से ले सकते हैं। आपको डिस्प्ले पर इनका नंबर मिल जाएगा, आप डायरेक्टली इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ अवेलेबल फॉर सेल के लिए, बहुत ही अच्छी बॉडी लेंथ हाइट में और फुल एक्टिव, फुल हेल्दी है माशाल्लाह। आप देख सकते हैं क्वालिटी आप लोगों के सामने है। और किसी भाई को अगर वीडियो अपलोड करना है तो आप इसी तरह का वीडियो मुझे बना कर दे सकते हो। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा वीडियो बनाने वाला है माशाल्लाह। और आप इस चैनल पर नए तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम जब भी इसी तरह की वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।